अरे सुनो अवेंजर्स, हाँ सुपर गर्ल। तुम लोग अपना अपना टैंक दिखाओ। जिसका भी टैंक सबसे खतरनाक होगा मैं उसे दुनिया का सबसे बेस्ट गिफ्ट दूंगी। ठीक है सुपर गर्ल, ये देखो मेरा टैंक कैसा लगा। सुपर गर्ल, अरे अब स्पाइडरमैन का तो देखो फाइटर टैंक। अब देखो सुपर गर्ल कैसा लगा, ये देखो सुपर गर्ल आयरन मैन का टैंक। वाव! अरे वाह आयरन मैन, तुम तो बहुत अच्छा टैंक्स बने हो, इसलिए ये गिफ्ट तुम्हारे लिए लो।